Princess Alina and the Nightbirds. शहजादी इलीना रात के परिंदों के गीत सुन सकती थी। हर शाम वो अपनी खिड़की के पास बैठती और सुनती। परिंदे जुगनुओं, छिपी हुई वादियों और चांदनी में नहाती नदियों के बारे में नर्म गीत गाते थे। उनकी मौसीकी से इसकी पलकें भारी हो जाती थीं और कभी-कभी एक नन्हा आलू उसके कंधे पर आकर बैठ जाता, गुनगुनाता रहता जब तक कि वो सो ना जाती। अपने ख्वाबों में वो चमकदार चरागाहों पर रात के परिंदों के साथ नाचती और सितारे ऊपर लूरियों की तरह टिमटिमाती थे। Like, share, and subscribe for such more stories.